सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सहावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज असां एल टीवी ठीक करना वे। इको स्टार कंपनी वाला टीवी आया वे। फॉल्ट की इनू आया वे, मैं थामने लगे दसिया इनू की फॉल्ट आया वे। मैं पावर दे दी है तो फॉल्ट तुहाडे सामने शो भी होंदा वे कि किहड़ा फॉल्ट आया वे। टीवी साडा ऑन हो जाता वे। तो दोस्तों टीवी साडा ऑन हो गया वे। टीवी बकाया बिल्कुल ठीक है, टीवी में कोई फॉल्ट नहीं है। टीवी में सिर्फ फॉल्ट एक ही आया वे कि आवाज़ ठीक नहीं दे रहा है। कस्टमर का किहड़ा कहना वे, वो कहना है वे कि आवाज़ नहीं दे रहा है। मैं म्यूज़िक लाया वे, आवाज़ आई है, आवाज़ आ गई है, चली भी गई आवाज़। बस इन्नी सारी आवाज़ रहिंदी है इंदी। जिस टाइम टीवी बंद करना 5-10 मिनट ठहर के फिर चलाना, फिर इन्नी आवाज़ आनी, फिर टुर जानी है। मैं थोड़ा नज़दीक सुनाना वा, आवाज़ बिल्कुल स्लो जी आवाज़ रह जाती है, फिर बिल्कुल स्लो जी आवाज़ आ रही है। बस इन्नी आवाज़ आती रहिंदी है। टीवी में बंद करना वे, 10-15 मिनट तो बाद फिर चलाना वे, फिर इन्हें 2-4 सैकंड देनी है, फिर इन्हें आवाज़ स्लो कर देनी है। टीवी ने खोलने तो वेखने। टीवी की बैक मैं लाइए इन्दियां मैं केबल लाना वा, चैक करने कित्थे मसला वे। लो जी दोस्तों, सब तो पहला तो एंड च एक एंपलीफायर सर्किट अलहदा तो लग्या गया वे, नज़र आ रहा तुहानूं। मैं केबल लाना वा, फिर चैक करवाना वा। तो जी मैं केबल ला लईआं ने, मैं चैक करवाने किहड़ा विच किसी कारीगर ने सर्किट लाया वे। 4440 वाले IC वाला सर्किट लग्या विच, ते यह सर्किट विच लग गया। ते नाले तुहानूं मैं कनैक्शन भी विखाना वा। यह दोस्तों कनैक्शन सिग्नल इन वाला वे। सानूं इत्थों आडियो इन लभनी सी, ते बकाया साढ़े थल्ले कनैक्शन होए ने। वही मैं तुहानूं कनैक्शन विखाना वा किहड़े थल्ले कनैक्शन होए ने। ते साढ़े स्पीकर तो बिल्कुल ठीक होने ने, साढ़े जिहड़े स्पीकर ने बिल्कुल ठीक होने। स्पीकर का मसला नहीं आ रहा, क्योंकि आवाज़ जी 2-3 सैकंड आई है बिल्कुल ठीक आई है, फिर टुर गई है, फिर बिल्कुल स्लो आवाज़ आ रही है, फिर ज़्यादा आवाज़ नहीं आती है, सिर्फ स्लो ही आवाज़ रही है। तो की मसला होना वे, मसला ऐसे IC का ही है। मैं दूसरी साइड तुहानूं विखाना वा। यह दोस्तों किसी कारीगर ने कनैक्शन किए ने, ठीक है, अच्छा उन्हें भी काम किए जावे। मैं नहीं आखदा है कि उन्हें काम ठीक नहीं किया है, ठीक है काम कनैक्शन किए ने। मैं पर कनैक्शन बिल्कुल नहीं करने, मैं कनैक्शन बिल्कुल ख़त्म कर देने। असां इहदे च कोई होर विच एंपलीफायर भी लाना वे। मैं उन्हें करना की है, विचों मैं IC कढ़ लिया। वेख लो जी, यह साड़ा सर्किट बाहर आ गया। जिहड़ा किसी कारीगर लाया सी वो सर्किट साड़ा बाहर आ गया। IC वेखने च बिल्कुल ठीक लग रहा है, पर काम ठीक नहीं कर रहा है। मसला इहदा ही है। तो यह जिहड़ा सर्किट विच लग्या आई विचों मैं बाहर कढ़ देना वा। इनू विच मैं नहीं लाना है, ये विचों मैं ख़त्म कर देना, क्योंकि साड़ा यह खराब है, बिल्कुल खराब है। तां ही दूसरा लग्या गया वे, ये विचों मैं ख़त्म कर देना वा। ये मैं अलहदा करा, इस सर्किट च मैं अलहदा कर दिता है। जिहड़ा आंदा अपना लगे से मैं अलहदा कर दिता है। वेख लिया दे, क्योंकि मैं शोल्डरिंग वगैरह बिल्कुल ठीक कर ली है। हुण मैं इत्थों कड़ के लाना वे, क्योंकि मैं 4440 लाने। 4440 ठीक काम नहीं करता है टीवी च, क्योंकि ऐस इको स्टार कंपनी के टीवी च इन्हें काम नहीं ठीक करना 4440 ने। मैं ए ला सर्किट फिट करना, इन्हें मैं कटिंग करना वा, फिर विखाना वा। नाले साढ़े कनैक्शन भी है ने, साढ़े क्लंप भी लगे ने जिहड़े स्पीकर में लाने ने। तो सानूं सिर्फ 3 तारां चाहिए ने जिहड़े असां लाणियां ने। यह सर्किट मैं बना लिया, वेख लिया दे, कटिंग वगैरह करके मैं सर्किट बिल्कुल तैयार कर लिया वे। जिहड़े फजूल कंपोनेंट वगैरह है सी वो मैं विचों ख़त्म कर दिते ने, जिहड़े साढ़े काम दे नहीं सी विच मैं ख़त्म बिल्कुल कर दिते ने। तो इस वास्ते ख़त्म किते ने कि साफ नज़र आ जाण। साढ़े स्पीकर का भी कनैक्शन है वे, तो जिहड़ा साड़ा सिग्नल इन होना वो भी है वे। असां एस फिल्टर कैपेसिटर दी असां सप्लाई देनी है, तो यह साड़ा स्पीकर वाला वे असां सप्लाई देनी है। तो इस पॉइंट ते असां सिग्नल इन दा देना वे, आडियो असां इत्थे इन देनी है। पर असां जिस तरह पहला कनैक्शन होया असां उस तरह कनैक्शन नहीं करना है। कनैक्शन तुहानूं इस वीडियो च करके विखावां, असां कनैक्शन किवें करने ने। दोस्तों मैं एंपलीफायर का एक सर्किट बना लिया वे, फिट करने तारां ला लवां इनूं मैं। ते नाले इत्थे असां
ਸਪਲਾਈ ਲੈਣੀ ਹੈ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸਾਊਂਡ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਲੱਭ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸਾਂ ਸਿਗਨਲ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵੇ ਆਡੀਓ ਵਾਲਾ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਸਿਗਨਲ ਇਨ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਕਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਆਡੀਓ ਇੱਥੋਂ ਅੱਗੋਂ ਪਾਸ ਹੋਣੀ ਸਾਡੀ ਆਡੀਓ, ਇੱਥੋਂ ਅਸਾਂ ਸਿਗਨਲ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵੇ। ਸਾਡੇ ਇਹ 2 ਪੁਆਇੰਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ICL ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਇਹਨਾਂ 2 ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਨੂੰ ਸਿਗਨਲ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਉਹ ਅਸਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਨ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵੇ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਵਿੱਚ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂ ਦੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਅਸਾਂ ਸਿਗਨਲ ਨੂੰ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵੇ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੇ 2 ਪੁਆਇੰਟ ਹੀ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਨੂੰ ਸਿਗਨਲ ਲੱਭਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ। ਅਸਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਅਸਾਂ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਪਲਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਅਸਾਂ ਆਡੀਓ ਇਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਸਾਡੀ ਆਡੀਓ ਇਨ ਨੇ, ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਸਪਲਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਿਗਨਲ ਇਨ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਆਡੀਓ ਦਾ ਅਸਾਂ ਸਿਗਨਲ ਇਨ ਲੈਣਾ ਵੇ। ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਸਿਗਨਲ, ਅਤੇ ਸਿਗਨਲ ਅਸਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਵੇ, ਅਤੇ ਕਿਨ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵੇ ਉਹ ਵੇਖ ਲਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸਿਗਨਲ ਇਨ ਕਿਨ ਟਰੇਸ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਮੈਂ TV ਨੂੰ ਆਨ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਤੇ ਦੋਸਤੋ TV ਮੈਂ ਆਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵੇ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਣਾ ਆਪਣਾ TV ਵੀ, ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਆਡੀਓ ਇਨ ਦਾ ਵੇ, TV ਸਾਡਾ ਆਨ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਪੀਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਟਰੇਸ ਕਿੰਝ ਕਰਨਾ ਵੇ ਵੇਖ ਲਓ। ਮੈਂ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਦੋਸਤੋ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ, ਦੋਸਤੋ आवाज़ मिल रही है। आवाज़ बिल्कुल असा इस तरह करके सिग्नल ट्रेस करना वे, कनैक्शन करने क्योंकि सानू आडियो इंदा लभ रहा सिग्नल। मैं कनैक्शन कर दिता, कनैक्शन खड़ा हो गया। हुण साडा सिर्फ काम मैं रह गया वे, मैं फिटिंग वगैरह करा, TV चल रहा। हुण मैं सिर्फ इनू मैं फिट करना वा, फिट करके फिर विखाना वा मैं फिटिंग किंज करनी है। मैं फिटिंग करके क्लीयर करके मैं फिटिंग कित्थे कीती है वेख लवेओ। दोस्तों मैं साइड से फिट कर दिता है, बिल्कुल अच्छे तरीके नाल फिटिंग इहदी हो गई है, बिल्कुल फिट। अलहदा तो मैं ला दिता, मैं उस सर्किट में नहीं लाया, मैं अलहदा लाया वे कि साड़ा अलहदा ही रवे है। मैं हुण पावर दे दी है, तो चैक करवाना मैं तुहानूं। मैं बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। साडा TV बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, बिल्कुल ठीक आवाज़ आ रही है। अच्छा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना वे, चैनल को सबसक्राइब कर लेना वे। मिलने नैक्सट वीडियो कोई और फाड़ लैके। खुदा हाफिज़।